अस्सलाम वालेकुम। हमारे हुसैन भाई मार चुके हैं अभी। ये देखिए हजरत, ये हमारे हुसैन भाई। देखेंगे इंशाल्लाह क्या निकलेगा अंदर से। रहो है रहो। यहाँ के निकाल तो नहीं सकती। ये हमारे हुसैन भाई ज़बरदस्त रहो लगा हुआ है। बिस्मिल्लाह बोलो कर। ये देखो भाई, हम जगह में रहेंगे एक 300 के आसपास। 5 किलो 3 से 5 किलो रहेंगे आराम से। ये देखो भाई, ये देखो भाई, एक नंबर रहो। 5 किलो है भाई, 5 किलो। ये देखो सामने से। यहाँ सामने देखो तुम्हें। हमारे हुसैन भाई मेहनत कर रहे हैं बहुत। आ जाएगा अभी, ऊपर आ जाएगा। खाने हुआ है अभी वाला आ जाएगा। माशाअल्लाह। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। देखो भाई, रहो कितना बड़ा है। एक नंबर, एक नंबर। ऐसा है, ऐसा है। ये समझा। ये देखो भाई, ये देखो भाई, माशाअल्लाह माशाअल्लाह भाई, इसका नाम है रहो। ये देखो भाई, ये देखो भाई, ये देखो भाई,
ये हमारे हुसैन भाई मार चुके हैं 5 किलो का हो। यहाँ देखो तुम। ये देखो माशाल्लाह।